कराची और उसके मजाफात में सहरी का वक्त खत्म हुआ चाहता है। दीगर शहरों के अफराद अपने मकामी वक्त के मुताबिक रोजे की नियत करें। रोजा रखने की दुआ। وبالصوم غد نويت من شهر رمضان میں ماہ رمضان کے کل کے روزے کی نیت کرتا ہوں۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح الصلاة خير من الصلاة خير من النوم الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة
انك لا تخلف الميعاد. مختصر پر اثر فرمان ربی ہے کہ زمانے کی قسم انسان خسارے میں ہے سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لاتے ہیں اور صالح عمل کرتے ہیں اور حق کی تلقین اور صبر کی تاکید کرتے ہیں. دوستو صرف ایمان و عمل صالح کافی نہیں، صبر کے ساتھ قرآن و سنت جو حق ہے اس کی تبلیغ بھی ہم سب پر فرض ہے. الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ. السلام علیکم، کیسے ہیں آپ لوگ؟ کیا ہے نئی تازی؟ کیا؟ ارے مائک کھولو. اچھا یہ نئی تازی ہے جی. کوئی نیا شعر ہے جی؟ کیا ہے شعر؟ یہ میں آرمی پبلک اسکول جو سانے پشاور ہوا تھا ان بچوں کے لیے. وہ پھول اپنی نزاکت پہ مسکرا نہ سکا، کھلا ضرور مگر کھل کے لہلہا نہ سکا. واہ واہ سبحان اللہ، کیوں موبائل دے انہیں، بہت ساری تالیاں. بچے لاتے ہیں ہمارے لیے انعامات، سب بچوں کا بہت شکریہ، بڑے بھی لاتے ہیں، سب کا بہت شکریہ. اور یہ ہمارے والنٹیئر ذرا ان کو کلیکٹ کر لیں، ٹھیک ہے؟ چونکہ میں نے ابھی سیگمنٹ کرنا ہوتا ہے نا، تو آپ سب کے انعامات لیں گے. گفٹ ہیمپر دو بھائی، گفٹ ہیمپر لاؤ. آسما آمنا اسماعیل کا گفٹ ہیمپر ہے آپ کے لیے. یہ ہے آمنا اسماعیل کا گفٹ نمبر آپ کے لیے. ذرا پیچھے والوں کو دیجئے، میں آپ کو آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. جے ڈاٹ دو بھائی مجھے، جے ڈاٹ کا یہ آپ کے لیے. ارے ارے میرے بچے کیا کر رہے ہو؟ اچھا سوال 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 سوال، شیر ذرا آپ لوگ سناتے بہت ہیں کیا؟ ایک منٹ. آج میری ویڈنگ اینیورسری ہے اور میں چاہتی ہوں آپ آن ایئر میرے ہسبینڈ کو وش کیجئے. میں کیوں وش کروں؟ یہ ان کے لیے ایک سرپرائز گفٹ ہوگا. آپ عجیب نہیں لوگوں، ہم آپ کے ہسبینڈ کو وش کرتے ہیں. اور اسلم بھائی، اسلم نام ہے کیا نام؟ منیر احمد. منیر احمد، منیر احمد. تو آپ کیوں وش نہیں کرتے تھے ان کو؟ یہ ان کے لیے گفٹ ہوگا، میں تو کر کے آئی تھی اور ابھی 12 بجے کیا بھی ہے. واہ واہ، شان رمضان میں لوگ آ رہے ہیں اور 12 بجے ایس ایم ایس ہو رہے ہیں. اسلم تمہیں سالگرہ مبارک ہو. نہیں کیا؟ میں نے بریک میں کیا. منیر، منیر احمد. کیا کیا تھا آپ نے؟ ایس ایم ایس کیا تھا جی. تم نے دیکھا نہیں ایس ایم ایس کر رہی ہیں، یہاں پر یہ ہو رہا ہے. منیر احمد ان کا نام. میں کیا کروں؟ مجھے آپ سے گفٹ بھی چاہیے اور میں آپ کو ایک شعر بھی سنانا چاہتی ہوں. تو دعا ہے آپ کے لیے افطار تک پہلے میں ان کو وش کر دوں، اس کے بعد پھر آپ کو گفٹ دے دوں، پھر شعر سنا دوں، پھر اس کے اور کوئی کام میرے لائے. اچھا پہلے وش کروں میں؟ کیسے وش کروں میں؟ بس وہ آپ کے چھوٹے بھائی ہیں، آپ جیسے کرنا. منیر بھائی آپ مجھ سے کتنے چھوٹے ہیں مجھے نہیں پتا، لیکن آپ کی شادی کو آج 3 سال ہو گئے ہیں. اللہ آپ کو ایسی مزید 3 شادیوں کی سالگرہ، سن لیا کریں پہلے پوری بات، مزید شادیوں کی سالگرہ، 3 نہیں 30 اور بہت ساری نصیب کرے. سب کہتے ہیں آمین. اب شعر سنا دیں جلدی سے. اچھا شعر ہے آپ کے لیے، آپ کی عمر کی. شعر میرے لیے جی بھائی، اپنے ہسبینڈ کو سنایا نا شعر آج. آپ کی عمر کی لمبی مالا میں 1,00,000 موتی اور جڑے، جتنی خوشیاں ملی ہیں آپ کو ایک آش کے دگنی اور ملے. سبحان اللہ، واہ واہ واہ. گفٹ دے بھائی گفٹ دے، ورنہ مائک نہیں دے رہے. کیوں موبائل؟ کیوں موبائل تو نہیں دے رہا میں؟ اگر میں نہ دوں تو آپ کیا کر لیں گے؟ کچھ نہیں، ایک دعا اور دوں گی. کیسے نہیں دوں گا، ضرور دوں گا. کیوں موبائل دو بھائی انہیں، بہت ساری تالیاں، بہت ساری مبارکباد. کوئی سوال تو کرنے دو مجھے. سورت سناؤ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس
मिनल जन्नती वन्ना। सुभान अल्लाह, बहुत सारी तालियां। क्यों मोबाइल दो भाई बच्ची को, बच्ची के लिए क्यों मोबाइल? और पीछे बैठे हुए हमारे दोस्त के लिए भी जे डॉट का कुर्ता। अच्छा सवाल सवाल सवाल, कूब कूब फैल गई बात शनासाई की, इतना मशहूर शेर सुना रहा हूं और सब ऐसे देख रहे हैं जैसे मैं कोई फारसी में बात कर रहा हूं, क्या हो गया आपको? बाजी रुकैया, बाजी रजिया, बाजी नीलम, ये शेर किसी को नहीं आता, सवाल चेंज करना पड़ेगा। चैंपियंस ट्रॉफी के लिए, चैंपियंस ट्रॉफी में क्वालिफाई करने के लिए पाकिस्तान का मुकाबला किस टीम से है? या वो टीम शामिल करे होगी या पाकिस्तान शामिल होगा, ये बताएं भाई। भाई अलीम को दो। वेस्ट इंडीज से। पाकिस्तान का मुकाबला है वेस्ट इंडीज से। क्यों मोबाइल दे भाई ने, बहुत सारी तालियां। सोगो की स्त्री का सवाल, चैंपियंस ट्रॉफी में कितनी टीमें होती हैं? ये खवातीन क्या क्रिकेट विकेट नहीं खेलने को? माइक दो, माइक दो। सात नहीं होती, पांच भी नहीं होती, कितनी होती हैं? आठ। आठ होती हैं। स्त्री लीजिए, स्त्री करिए, बहुत सारी तालियां। मोहसिन पाकिस्तान किसको कहते हैं? थोड़ा पीछे हो जाओ। मोहसिन पाकिस्तान किस शख्सियत को कहा जाता है? ये क्या है? स्टेबलाइजर है, एस टी का स्टेबलाइजर, लाइट ना आए स्टेबलाइजर से जलाएं। मोहसिन पाकिस्तान किस शख्सियत को कहा जाता है? भाई रिजवान को माइक दो भाई। हाँ जी, और से आया हूँ आपका प्रोग्राम देखने है? मुझे भी कुछ दे दें, मोबाइल दे दें। क्या कह रहे हैं? लाहौर से आया हूँ आपका प्रोग्राम देखने, मोबाइल दे दें मुझे। तो लाहौर में टीवी पे प्रोग्राम नहीं आ रहा है? लाहौर में नशरियात बंद है। आजम साहब क्या कर रहे हैं आप? ऑडियंस लाहौर में डिस्ट्रीब्यूशन नहीं। लाहौर से आप? हाँ जी। प्रोग्राम देखना? हाँ जी। किस तरह है? प्लेन से। प्लेन से? हाँ जी। प्लेन का टिकट खर्च करके प्रोग्राम देखना है? हाँ जी। कोई और प्रोग्राम भी होगा? ये एक ही प्रोग्राम नहीं है, कोई और प्रोग्राम भी है आपका मेरा ख्याल है। नहीं नहीं, प्रोग्राम ही देखने हैं। तो पहले आपको पासेस मिल गए, फिर आप लाहौर आ गए, लाहौर से यहाँ आ गए। हाँ, इधर सिस्टर आती है। तो अब क्या करें, जवाब सवाल का कोई है इरादा देने? ऐसे मोबाइल दे दें। क्यों मोबाइल ऐसे ही देने बगैर सवाल के? हाँ जी। लाए भाई, क्यों मोबाइल भी दें? थैंक यू। और लाहौर के भाई को एसटी का स्टेबलाइजर भी दें, बहुत सारी तालियां। थैंक यू, वेरी वेरी थैंक यू। आपका हुक्म हो गया, माइक लो भाई। अच्छा, मोहसिन पाकिस्तान किसको कहते हैं? हाँ भाई, इनको कहते हैं मोहसिन पाकिस्तान, किसे कहते हैं? डॉक्टर अब्दुल कदीर खान। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान को कहते हैं। क्यों मोबाइल दे भाई ने? ये बच्चों को ब्रिज पावर का गिफ्ट हैम्पर आपके लिए है, ये कुर्ता कॉर्नर का आपके लिए है, ये कुर्ता कॉर्नर आपके लिए, पीछे वालों को देंगे, आपके लिए है ये, और ये है आपके लिए। ये मेरी बहन बहुत गौर से सुकून से देख रही है हमें, इनके लिए तालियां बजाने में नीचे आ रहा हूं भाई। पूछ रहा हूँ एक्यू खान किसे कहते हैं? वो कह रहे हैं लाहौर से आए हूँ, इनाम दे दे। ठीक है, लाहौर से तो आए, थे इनाम तो देना था भाई, जरूरी था। हाँ, शेर सुनाऊंगी, शेर सुनाऊंगी। क्यों, मुझे शेर नहीं आते क्या? हाँ, तुम्हें तो मैंने पहले भी कहीं देखा है। ये बच्ची भी रोज आ रही है, रोज आने वाले बच्चे मेरी नजर के रडार से महफूज नहीं रह सकते। जी हैं, सुनाऊं शेर? हाँ सुनाओ। की मोहम्मद से वफा तो हम तेरे हैं, तूने की मोहम्मद से वफा तो हम तेरे, तूने तूने तो हम तेरे हैं, वो लौह कलम क्या? इसीलिए मैं कहता हूँ हम्द और नात के शेर पक्के याद हो तो सुनाए, बाकी शेरों में 19-20 हो जाए कोई मसला नहीं है। नहीं कोई बात नहीं, आपने एफर्ट किए, गिफ्ट हैम्पर दे जेरोड का। की मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या, लौहो कलम तेरे हैं। जी हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, एक मिनट, बड़ी मुश्किल, एक मिनट, ये नरगिस कौन है? इस नरगिस का पता बताएं। बड़ी मुश्किल से हो, नरगिस क्यों रो रही है पहले बताएं। नाम है ना किसका? एक खातून का। हाँ जी। इनकी बड़ी बहन का नाम क्या है? हमीदा या बाजी रुकैया, जो आपको बहुत पसंद है। बाजी रुकैया, बाजी रुकैया की छोटी बहन नरगिस, जो बहुत रो रही है। कितना रो रही है? बहुत ज्यादा, हजारों साल। जी हजारों साल नरगिस, नरगिस, नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है। क्यों? बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदावर पैदा, बड़ी मुश्किल से होता है। ये आपके लिए, ये मेरे लिए, मुझ पर इल्जाम ना लगाया जाए। बाजी नरगिस मेरे लिए नहीं रो रही, मुश्किल से होता है चमन में
चमन में दीदा में पैदा गिफ्ट नंबर दो भाई, हाई स्पीड का गिफ्ट नंबर दो जी। डब्बे में डब्बा, डब्बे में केक, वसीम भाई लाखों में। ये वो शेर है जिसे सुन सुन के आप कान पक गए हैं लोगों के। कुछ नया लाओ, नहीं नाद नहीं कुछ थोड़ी, थोड़ी, नाद इस सेगमेंट में इसलिए नहीं कि लोग गलत सुनाते हैं, मेरे बड़ी बुरी बात है। अच्छा सुनाओ, सही सुनाना फिर। नाद के शेर में गलती की गुंजाइश नहीं है, वैसे हो सकता है, कोई मसला नहीं है। मौलाया सल्ली वा सल्लिम दाइमन आबादन आला हबीबी का खैरुल खल्की कुल्लिहिम। माशाल्लाह, इसको क्या कहते हैं इस कलाम को? मोहम्मद सैयदुन कौनैनी वासा कलई। मोहम्मद सैयदुन कौनैनी वासा कलई नीवल फरी खैरी मिन रबीउमा मिन। माशाल्लाह, सब मिलकर एक दफा कह दीजिए सुभान अल्लाह। क्या कहते हैं इसको? कसीदा बुर्दा शरीफ। कुर्ता कॉर्नर का गिफ्ट नंबर दे भाई ने। अच्छा भाई क्यों मोबाइल देने, भाई ने क्यों मोबाइल देने? अगले सवाल पर एसटी का पंखा और वॉकीज के वाउचर, बिजली आए तो पंखा चलाएं, ना आए तो पंखे को देखकर अपना दिल जलाएं, हमारा इसमें कोई कसूर नहीं है। भाई जे डॉट का दो भाई ने गिफ्ट नंबर दो। नेपरा नेपरा, सुबह भी पूछा था सवाल, दोबारा बता दें अगर अभी किसी ने बताना है तो। हैं सूट, मैं सूट बेचने वाला हूं, ऐसा लग रहा है कि मैं सूट बेचने वाला हूं, सूट देने। सवाल का तो जवाब बता दें। अच्छा सवाल बड़ा आसान है। गज़वे खैबर में हजरत अली ने किस मशहूर और मारूफ यहूदी पहलवान को कत्ल किया था? हाँ भाई बताओ, भाई कौन बताएगा? हाँ पक्की बात है, ये जवाब गलत तो नहीं है? गज़वे खैबर में हजरत अली ने मरहब को कत्ल किया था, बिल्कुल ठीक। एसटी का पंखा दीजिए, वॉकीज के वाउचर दीजिए, बहुत सारी तालियां बजा दें भाई इनके लिए। हैं आपके लिए शेर है खास आपके लिए। मेरे लिए किसने लिखा है? अल्लामा इकबाल ने। मेरे लिए शेर है अल्लामा इकबाल ने लिखा है, लेकिन मैं आपकी नजर कर रही हूँ। मैं आपकी, हाँ ये कहना, ये क्यों कह रही है? ये इस बच्चे ने इनाम दिया हुआ, इसको कुर्ता कॉर्नर गिफ्ट नंबर दो, थैंक यू वेरी मच। और ये पकड़ ले जरा। अच्छा शेर सुना देते हैं। सुने तो सुना नहीं तेरा, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, नहीं तेरा बसेरा, माइक माइक करीब करें। नहीं तेरा बसेरा कसरे सुल्ताने के गुंबद, नहीं तेरा नशेमन, नशेमन गलत सुना रही है ना आपकी, कुछ लगती है कॉम्पिटिटर। तू शाही है बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों पर। इन्होंने शेर सही सुना है गलत? मैं सुना। इन्होंने सही सुना है गलत? थोड़ा सा गलत। मैं सुना। हाँ सुना। चुप तो करवा। अच्छा, नहीं तेरा नशेमन कसर सुल्तानी के गुंबद पर, तू शाही है बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों पर। किसने सही सुनाया? थोड़ी सी गलती हो गई, गुंजाइश तो होनी चाहिए ना? गुंजाइश होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए? मैंने सही सुनाया। इन्होंने गलत सुनाया, टॉक शो वाला माहौल बन रहा है। इलेवन तार आप फैसला करें ना, आप जज हैं ना, बड़ा औरों की खुशी में भी खुश होना चाहिए। नहीं, इनको समझाए ना, ये कह रही है हमने गलत सुना है, इनको समझाए, दिल बड़ा रखे। आप जज हैं ना, आप सुनाए, आपने खुद कहा है। गलती थोड़ी सी हो गई, कंफ्यूज हो गई थी। कंफ्यूज किसने किया? आपकी शख्सियत। मुझ पर इल्जाम मत लगाएं, इन पर इल्जाम लगाएं, कहीं इन्होंने कंफ्यूज किया? नहीं, पड़ोसी है, पड़ोसियों का हक होता है। साथ रहते हैं आप लोग? नहीं नहीं, हम तो अभी देर के लिए तो बैठा, वो भी पड़ोसी है, हदीस है ये। तो इन पड़ोसी के लिए आपना क्यों मोबाइल कुर्बान कर दें? चलें ठीक, इतना बड़ा दिल रखने वाली ऑडियंस है, दोनों को क्यों मोबाइल दे दी? बहुत सारी तालियां वहां आ रहे हैं। फुटबॉल से दिलचस्पी है किसी को? नहीं है, थोड़ी बहुत है। फुटबॉल का जो इंटरनेशनल तंजीम होती है उसे क्या कहते हैं? फीफा। तो फीफा का हेडक्वार्टर कहाँ है? फीफा का जो हेडक्वार्टर है वो किथे है ये बताओ? हैं? ब्राजील में नहीं है भाई, और बताएं। इस पे डाइगेस का फूड फैक्ट्री और वॉकीस के वाउचर्स हैं। जर्मनी में भी नहीं है, हैं? स्पेन में भी नहीं है, थाईलैंड में भी नहीं है, आयरलैंड में भी नहीं है, नीदरलैंड में भी नहीं है, मैरीलैंड में भी नहीं है, दुबई में भी नहीं है, फ्रांस में भी नहीं है, ब्राजील में भी नहीं है। हाँ ये आया, माइक दे,
फीफा का हेडक्वार्टर आपको पता लगने वाला है कि कहाँ है, बताओ। हैदराबाद। हैदराबाद। ओफो यार, फीफा क्या होता है बता दो, बता दो फीफा क्या होता है। फुटबॉल का इदारा है ये। मैंने कोई किसी केबल ऑपरेटर का दफ्तर पूछा था। शुक्र है आपने कुछ और नहीं कह दिया। आपको क्यों लगा कि बैठे हैं, बैठे हैं, तकलीफ में क्यों खड़े हैं यार, आराम से बैठे हैं, कोई मसला नहीं है। तो है यूनान में नहीं है, हैदराबाद। इंडिया वाला हैदराबाद दक्कन या कराची का, पाकिस्तान वाला? कराची का, पाकिस्तान का। माइक बरन पाकिस्तान का। हैदराबाद में किस तरफ है? बस हैदराबाद में रानी बाग की बैक साइड में, नहीं इससे पहले थोड़ा बॉम्बे बेकरी की पिछली गली में। फीफा का हेडक्वार्टर हैदराबाद में है। फीफा वालों ने काम करना छोड़ दिया है, दफ्तरों को ताले लगा के चले गए। क्यों मोबाइल है, क्यों मोबाइल? अरे दफ्तर आपने हैदराबाद में बनवा दिया, क्यों मोबाइल दे भाई इन्हें? दे अरे, उन्होंने इतना हंसाया हम सबको। माइक दे भाई, आपको क्यों मोबाइल देंगे भाई? हाँ माइक माइक माइक। फीफा है अफ्रीका में भी नहीं है। चलो सवाल तब्दील कर देता हूँ। नहीं नहीं नहीं, एक किसने कहा था कहीं से है, हाँ ये आ गया ना सही जवाब, स्विट्जरलैंड। फीफा का हेडक्वार्टर है ज्यूरिख में, स्विट्जरलैंड में। बिल्कुल ठीक जवाब। इनको दीजिए क्यू मोबाइल और डायगेस की फूड फैक्ट्री। बस आखिरी दो सवाल, इस सवाल के जवाब में है सोगो का रिचार्जेबल फैन और वॉकीज का वाउचर। अगर 6 माह में लोड शेडिंग खत्म ना कर दी तो मेरा नाम बदल देना। अब मैं सबको तो नहीं दे सकता, कोई नया नाम बताएं शहबाज शरीफ साहब का नया नाम है। गो नवाज, गो शहबाज शरीफ साहब का नया नाम। मुझे उनका इंटरव्यू करना है भाई ईद के बाद। शोबाज शरीफ, नहीं नहीं भाई बुरी बात है, इस तरह नहीं कहते। मुझे उनसे बहुत सारे काम है, भी इंटरव्यू लेना है मैंने उनका, नहीं देंगे मुझे। अमेरिका में जो सदर का चुनाव है, आखिरी दो सवाल, अमेरिका में जो सदर का चुनाव होता है, इसको क्या हो गया? हेलो अस्सलाम वालेकुम। बच्ची को गिफ्ट नंबर दे मैं कुर्ता कॉर्नर का, एक मिनट बात करने। सुनाएंगे कुछ आप, क्या सुनाएंगे जल्दी सुना दे। यकीन मत कर अपने हाथों की लकीरों पर, किस्मत तो उसकी भी होती है जिसके हाथ नहीं होते। गेम है भाई, है पूरी लॉजिक है इसमें। क्यों मोबाइल दो भाई इसको। यकीन ना कर अपनी हाथों की लकीरों में, किस्मत तो उसकी भी होती है जिसके हाथ नहीं होते। कोई सवाल नहीं करने देता मुझे, सबको शेर सुनाने हैं, सुनाएं। हर कदम पर हो फरिश्ते आपके साथ, हर कदम पर हो फरिश्ते आपके साथ, हर मोड़ पर आपकी हिफाजत खुदा करे। तालियां बजाने यार, क्या दुआ दे रही हूँ आप लोग ऐसे। गिफ्ट नंबर दो भाई, गिफ्ट नंबर। अमेरिका में सदर का चुनाव होता है 4 साल बाद, बिल्कुल डिक्यू मोबाइल दे भाई ने। और आखिरी सवाल है सोगो की रिचार्जेबल फैन का, अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी पाकिस्तान के या दुनिया के किस शहर में वाक़ है? कराची या लाहौर? जिनका ख्याल है कराची वो हाथ उठाए, दोनों हाथ उठाने से भी कराची रहेगा ना यार, दोनों हाथ उठा दिए। जिनका ख्याल है इस्लामाबाद और जिनका ख्याल है लाहौर। किस शहर में? सूरत सुनान। बस कौन से शहर में तो बता दो पहले, बताओ। कराची। कराची में नहीं, कराची नहीं, लाहौर नहीं, कराची में, इस्लामाबाद में। गिफ्ट टेम्पर दें। अच्छा भाई आखिरी बात, दुआ सुन ले, दुआ पे इख्तिताम करते हैं। दुआ सुनाओ भाई। दूध पीने की दुआ, वाह वाह माशाल्लाह, बहुत सारी तालियां बच्चे के लिए, बच्ची की हौसला अफजाई करें, बहुत सारी तालियां। गिफ्ट हैम्पर लाओ, हाई स्पीड का ये गिफ्ट हैम्पर है आपके लिए, मदिया गौहर का ये गिफ्ट हैम्पर है आपके लिए, ब्रिज पावर का आपने खुद ही ले लिया, ये मदिया गौहर का है आपके लिए। पीछे वालों को दूंगा पहले, पहले आप पीछे वालों को दे, मैं आपको देता हूँ। उनको उनको दे, पहले उनको दे, मैं आपको देता हूँ, मैं आपको देता हूँ। मैं आपकी खिदमत ने अकदस में, ये आपके लिए है, ये है डियर का गिफ्ट हैम्पर आपके लिए, ये डियर का गिफ्ट हैम्पर है आपके लिए, ये है आपके लिए मीजान का, और ये यूनिक का है आपके लिए। अगर जिंदगी रही, अगर सेहत रही, तो आपसे 2:30 पर होगी फिर मुलाकात। एक दफा आप सब लोग इतने जबरदस्त ऑडियंस से अपने लिए तालियां बजा दें एक दफा।
जिंदगी रही, सेहत रही तो 2:30 पर मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। नासिर बोलो पाकिस्तान जिंदाबाद। अरे पाकिस्तान जिंदाबाद बोलो, पाकिस्तान जिंदाबाद, जोर से बोलो पाकिस्तान जिंदाबाद। क्या बात, बहुत सारी तालियां।